पलक घर के पास के बगीचे में खेल रही थी। अचानक उसका ध्यान जंगल की ओर गया और खेलते खेलते वह जंगल के गहरे हिस्से में पहुंच गई। पेड़ों की छाया और ऊंची घास में वह रास्ता भूल गई। आसमान अचानक काले बादलों से ढक गया। तेज हवा चलने लगी और बूंदों की आवाज लगातार बढ़ने लगी। पलक डर के मारे कांप रही थी। उसके छोटे हाथ में टेडी भीग चुका था। मम्मा, मुझे घर जाना है। लेकिन उसकी आवाज बारिश की गड़गड़ाहट में खो गई। पलक घबराई हुई इधर उधर देखने लगी। हर पेड़ और हर झाड़ी उसके लिए डरावनी लग रही थी। वह कांपते हाथों से टेडी को पकड़े रही। तभी अचानक एक हल्की चहचहाहट सुनाई दी। एक दयालु चिड़िया, जिसका नाम पंखू था, पलक के पास आई। उसकी आंखों में चिंता और दया दोनों झलक रहे थे। डरो मत छोटी रानी, मैं तुम्हें सुरक्षित रखूंगी। पलक ने डर के मारे चिड़िया के पंखों को पकड़ लिया। पंखू ने उसे अपने छोटे से घर तक पहुंचाया। रास्ते में पलक डर के मारे रो रही थी और बारिश लगातार तेज हो रही थी। हवा इतनी तेज थी कि छोटे छोटे पेड़ भी हिल रहे थे। पंखू ने पलक को अपने पंखों के नीचे रखा और धीरे धीरे घर की ओर उड़ चला। घर पहुंचते ही पंखू ने पलक को सुखाया और छोटे दानों और पानी से उसका पेट भरा। पलक की आंखों में पहली बार उस दिन सुकून और राहत आई। लेकिन जंगल में खतरा अभी खत्म नहीं हुआ था। रात के अंधेरे में पलक की नींद टूटती रही, क्योंकि वह घर से दूर थी। बाहर की आवाजें, कहीं चमकती बिजली, कहीं बारिश की तेज बौछार उसे डराती रहीं। पंखू ने पलक के पास बैठकर उसे हर डरावनी आवाज से बचाया। डरो मत छोटी रानी, मैं यहाँ हूँ, कोई तुम्हें नुकसान नहीं पहुँचा सकता। रात के बीच पलक की छोटी सांसें धीरे धीरे शांत हुईं। बारिश की आवाज अब डरावनी नहीं रही, बल्कि एक सुरम्य संगीत बन गई। सुबह हुई तो सूरज की हल्की किरणें जंगल में फैल गईं। पंखू ने पलक को घर तक पहुंचाया। उसकी माँ बाहर इंतजार कर रही थी। पलक खुशी से चिड़िया की तरफ देखकर बोली, धन्यवाद पंखू, आपने मुझे घर लाया और खाना खिलाया। मैं कभी ये नहीं भूलूंगी। पलक ने उस दिन जाना कि डर के बीच भी मदद, ममता और दोस्ती मौजूद रहती है। जंगल की बारिश और तेज हवा अब उसके लिए डरावनी नहीं रही, बल्कि एक कहानी बन गई। कहानी उस दयालु पंख की, जिसने नन्ही पलक की दुनिया